विक्रम जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। प्यार में मौत से डरता कौन है, प्यार हो जाता है करता कौन है। कि विक्रम जी, प्यार में मौत से डरता कौन है, प्यार हो जाता है करता कौन है। आप जैसे प्यार पर हम तो क्या सारी दुनिया फिदा है, पर हमारी तरह आप पर मरता कौन है। पैगाम तो एक बहाना था, इरादा तो आपको याद दिलाना था। कि विक्रम जी, पैगाम तो एक बहाना था, इरादा तो आपको याद दिलाना था। आप याद करें या ना करें कोई बात नहीं, पर आपकी याद आती है, बस इतना ही हमें आपको बताना था।